ओके सो स्टूडेंट्स प्लीज टेल मी एम आई ऑडिबल प्रॉपरली सो दैट आई कैन स्टार्ट. यस सर यू आर ऑडिबल. गुड. सो नाउ आई एम शेयरिंग स्क्रीन विद यू. Okay, so in electromagnetic induction, we had already studied in electromagnetic induction. In electromagnetic induction, we have already studied that it is a phenomena of inducing current. It is the phenomena of inducing current by changing the magnetic flux, by changing the magnetic flux. And magnetic flux can be changed in different ways. If we have a coil and magnet and we move a coil with respect to magnet, then the magnetic flux can be changed. Suppose if we have a magnet and we have a coil, and if we move only magnet, then the magnetic flux can change. This is the first way. Second way, if we have a magnet and magnet is stationary and we move the coil, then this was the another way to change the magnetic flux. And the third process is, if we have magnet and we move the both of them, magnet and coil both. So this is the third way to create the change in magnetic flux due to which induced EMF is generated, due to which current is induced. So this is the whole process of electromagnetic induction. Now you have to understand that it doesn't require every time that we have to magnet to create the electromagnetic induction. Okay, agar magnet nahi hai, if suppose we don't have any kind of magnet and still we want to produce electromagnetic induction, what we can do, we will discuss it today. As we know that the current carrying wire have its own magnetic field, so suppose we have a coil connected with a variable power supply and we have another coil in which galvanometer is attached. So if the current is flowing in this first coil, suppose this is our primary coil, coil 1, this is our secondary coil, coil. So if the current is flowing, if the current is, this is first coil and this is second coil. So suppose the current is flowing in the primary coil, then obviously there will be a magnetic field produced in it. बिल्कुल वैसे ही जैसी solenoid में होती हैं, है ना? We know that if there is a magnetic field, if there is a current flowing in any kind of solenoid, there will be a magnetic field. And now if we move this coil to this secondary magnet, or we move this coil to this primary magnet, still we can produce the electromagnetic induction. So basically the process of electromagnetic induction is related to the change of magnetic flux. Is baat se fark nahi padta ki aap jo flux ka change hai वो किसी इलेक्ट्रोमैग्नेट की हेल्प से कर रहे हो या परमानेंट मैग्नेट की हेल्प से. यू कैन डू दिस एक्सपेरिमेंट विद बार मैग्नेट आल्सो. यू कैन डू दिस एक्सपेरिमेंट विद एनी यू नो सिलेंड्रिकल मैग्नेट और रिंग मैग्नेट आल्सो. एंड इवन यू कैन डू दिस टाइप ऑफ एक्टिविटी, दिस टाइप ऑफ एक्सपेरिमेंट बाय यूजिंग एनी इलेक्ट्रोमैग्नेट लाइक सोलेनॉइड. इज दैट क्लियर? इज दैट क्लियर टू यू? प्लीज लेट मी नो. यस सर.
सभी को क्लियर है यहाँ तक? प्लीज़ चैट में ज़रा बताएं मुझे फटाफट। ओके, तो अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट की हेल्प से भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कर रहे हैं, तो इस बेस पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बच्चे दो टाइप का होता है। देर आर टू टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वी हैव। देखते हैं क्या। तो दो टाइप का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हमारे पास है। एक कहलाता है सेल्फ इंडक्शन, सेल्फ इंडक्शन, और एक कहलाता है म्यूचुअल इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन। सेल्फ इंडक्शन, जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, दैट अ क्वाइल इन विच मैग्नेटिक फील्ड इज अटैच्ड विल ऑल्सो इंड्यूस करंट टू इट सेल्फ। ओके, दैट इज कॉल्ड सेल्फ इंडक्शन। एंड व्हेन टू क्वाइल्स आर म्यूचुअली प्लेस्ड parallel to each other, and when magnetic field in primary coil is changing with respect to the secondary coil, and that's why the induction is caused in secondary coil, that is called mutual induction. जो अभी हमने example पढ़ा, अभी जो मैंने आपको induction का एक process बताया जिसमें हमने एक electromagnet लिया और उसको एक normal coil से उसको interact करवा रहे थे और magnetic flux को change कर रहे थे, so that is a kind of mutual induction. So how a self induction can work? Let's focus on the self induction part. Suppose we have this kind of solenoid, and it is connected with a variable power supply. Variable power supply means a supply which can vary current, which can vary current. Okay, a supply which can change current continuously. So there is a continuous change in electric current. Okay. अब हमें अच्छे से पता है, वी नो वेरी वेल दैट इफ दिस क्वाइल हैव इलेक्ट्रिक करंट, इट मींस दिस आल्सो हैव मैग्नेटिक फील्ड। एंड इफ द वैल्यू ऑफ करंट इज कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, if the value of current is constantly changing or changing continuously, it means value of magnetic field will also changes. And if the value of magnetic field changes, it means flux will changes. तो वैसे तो यहाँ पर अभी कोई और coil नहीं रखी है, but ये coil अपने आप में ही induce हो रही है. This coil changing the magnetic flux कनेक्टेड टू इट सेल्फ ओनली। इस वजह से इस क्वाइल में इस प्राइमरी करंट के अलावा एक और करंट फ्लो होगी, जिसको हम कहेंगे इंड्यूस्ड करंट और समटाइम नोन एज सेल्फ इंड्यूस्ड करंट। बात समझ में आ रही है? समझ लीजिए एक बार फिर से। अगर किसी क्वाइल में आपने करंट फ्लो करा और करंट को आप लगातार चेंज कर रहे हो, तो हमें पता है कि करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड है। पर अगर करंट को लगातार आप चेंज करेंगे, देन ऑब्वियसली मैग्नेटिक फील्ड विल ऑल्सो चेंजेस कंटिन्यूअसली, एंड दिस चेंज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड रिजल्ट्स टू द चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। और हमें पता है अगर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हो रहा है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट होगा, इंड्यूस्ड करंट क्रिएट होगी, और वो इंड्यूस्ड करंट इसी कॉइल में क्रिएट होगी, जिस वजह से ये क्वाइल सेल्फ इंड्यूस्ड कहलाएगी, सेल्फ इंड्यूस्ड कहलाएगी। सो दिस इज अ काइंड ऑफ एग्जांपल ऑफ सेल्फ इंडक्शन। ये चीज क्लियर हुई है सबको? पहले तो बताएं, ये क्लियर हुआ है सबको?
Is that clear to you? Please answer me in the chat. सेल्फ इंडक्शन की कॉन्सेप्ट क्लियर हुई है? हाँ ना बताएं बेटा. ओके ओके उत्कर्ष, फिर से समझ लो इसे, इसे फिर से समझते हैं. यहां पर कहा यह जा रहा है कि सपोज भाई आपके पास मान लो एक अगर कोई क्वाइल है, आपके पास अगर कोई क्वाइल है और क्वाइल में मैग्नेटिक फील्ड करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड है और आप इस करंट को बार बार चेंज करें. हमें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट. इफ करंट इज चेंजिंग देन मैग्नेटिक फील्ड विल ऑल्सो चेंजेस. और मैग्नेटिक फ्लक्स की डेफिनेशन क्या है? नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स पासिंग थ्रू एनी एरिया. तो जब आप मैग्नेटिक फील्ड को भी चेंज कर रहे हैं तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स हैं उनकी संख्या में कभी कमी आएगी, कभी इंक्रीमेंट आएगा, क्योंकि आप करंट को कभी बदल रहे हो, कभी कम कर रहे हो, कभी ज़्यादा कर रहे हो, कभी बढ़ा रहे हो, जो भी कर रहे हो. इस वजह से इस क्वाइल में जो प्राइमरी करंट बैटरी से फ्लो हो रही थी वो तो फ्लो होगी ही होगी, एक एक्स्ट्रा करंट इंड्यूस करंट भी क्रिएट हो जाएगी. इस वजह से जो इंडक्शन होता है उसी को हम कहते हैं सेल्फ इंडक्शन, क्योंकि यहां इस क्वाइल ने जो करंट इंड्यूस करी है वो फ्लो इसी में हो रही है, इसी के खुद में फ्लो हो रही है, इसी क्वाइल में फ्लो हो रही है. सर हम ये जो इंड्यूस करंट होगा इसे हम ऑब्टेन कर सकते हैं अपने पास? बिल्कुल कर सकते हैं, यही तो जनरेटर है. जब आप जनरेटर से करंट लेते हो तो वो इंड्यूस करंट की ही तो फॉर्म में होती है. ओके okay, सर. ओके okay? तो कैसे सेल्फ इंड्यूस्ड होगा तो उसमें कैसे लेंगे? बेटा जब हम जनरेटर पढ़ेंगे ना, जनरेटर की प्रोसेस, तो उसमें हम पढ़ते हैं कम्यूटेटर और ब्रशेस, वहां पर हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरह करंट आउटपुट पर ली जाती है. डोंट वरी. ओके यहां तक क्लियर है बेटा? बताएं, यहां तक क्लियर है सबको? सेल्फ इंडक्शन. देखो क्या है ना, अगर आपको कोई डाउट है आप बोल के पूछो. दिस इज द यू नो, यही तो फैसिलिटी है गूगल मीट में ना, आप बोल सकते हो, आप जो भी प्रॉब्लम है क्लियरली बोल के पूछो. चलो अब बात करते हैं इसके सेकेंड टाइप की, म्यूचुअल इंडक्शन. तो म्यूचुअल इंडक्शन तो ही अभी हमने उसी के एग्जाम्पल से तो आपको समझाना ही शुरू किया था कि अगर हमारे पास दो कॉइल हैं अगर हमारे पास दो क्वाइल हैं और दोनों क्वाइल एक दूसरे के पास में रखी हुई हैं पैरेलली, और आप इस क्वाइल की करंट जो प्राइमरी क्वाइल है उसकी करंट में लगातार चेंज करते हो, जिस वजह से इस क्वाइल में, फर्स्ट क्वाइल में एक मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस सेकेंडरी क्वाइल से भी पास होंगी थोड़ी बहुत. तो जब आप करंट में चेंज करोगे तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा प्राइमरी क्वाइल में और यही चेंज सेकेंडरी क्वाइल भी महसूस करेगी, जिस वजह से इस क्वाइल में भी गैलोमीटर में डिफ्लेक्शन आ जाता है. तो यहां प्राइमरी क्वाइल की हेल्प से सेकेंडरी क्वाइल में म्यूचुअल इंडक्शन किया गया है. ये एग्जाम्पल है म्यूचुअल इंडक्शन का. म्यूचुअल का मतलब होता है परस्पर, एक की वजह से दूसरे पर, म्यूचुअल इंडक्शन. ठीक है, बेसिकली आप समझ सकते हो ना, हिंदी में कहावत है खरबूजे को देखकर खरबूजा भी रंग बदलता है. ओके खरबूजे को देखकर खरबूजे का रंग बदलना, यही तो है म्यूचुअल इंडक्शन, और कुछ और थोड़े है. खरबूजे का रंग बदलना, ठीक है. तो म्यूचुअल इंडक्शन में देखिए, फर्स्ट क्वाइल में तो सेल्फ इंडक्शन हो जाएगा लेकिन सेकेंड क्वाइल में म्यूचुअल इंडक्शन हो रहा है. बात समझ में आ रही है? बात यहां तक क्लियरली समझ में आ रही है? हाँ या ना बोलें फटाफट. यस सर. चलिए अब जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो ये है दैट व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट. इंड्यूस करंट हम कह रहे हैं, इसकी डायरेक्शन क्या होगी? सो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन के लिए लेंज ने एक बहुत अच्छा लॉ दिया,
जिसको हम कहते हैं ऑफ कोर्स लेंज लॉ ही कहते हैं, लेंज लॉ. एंड ही सेड दैट डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट वुड बी सच दैट would be such that it will oppose the cause from which it originated or induced. कि जो इंड्यूस करंट है उसकी डायरेक्शन कुछ ऐसी होगी कि ये उस कॉज का, उस वजह का, उस कारण का ही विरोध करेगी जिस वजह से, जिस कारण से वो इंड्यूस हो रही है, ओरिजिनेट हो रही है. अब इसका मतलब समझ लीजिए बस. We have this variable battery connected with a solenoid and current I is flowing through it. हमने कहा है कि करंट की वैल्यू में लगातार चेंज करेंगे. तो चेंज कैसा होता है? चेंज तो दो टाइप में हो सकता है ना. या तो आप करंट की वैल्यू को इंक्रीज करोगे, इंक्रीज करके चेंज करोगे, या फिर करंट की वैल्यू को डिक्रीज करके चेंज करोगे. भाई इसके अलावा भी कोई और टाइप का चेंज हो सकता है? हाँ ना, बोलो भाई. इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा ना. नो सर. बिल्कुल सही. तो या तो चेंज अगर हमें करना है तो या तो करंट की वैल्यू, इस वैल्यू को, करंट की वैल्यू को भाई इंक्रीज करो तो चेंज हो जाएगा, या डिक्रीज करो तो चेंज हो जाएगा. और अगर आप कोई चेंज नहीं करोगे तो फिर मैग्नेटिक फील्ड में चेंज नहीं होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज नहीं होगा, तो करंट इंड्यूस भी नहीं होगी. क्योंकि हम ये पहले ही पढ़ चुके हैं कि इंड्यूस का मतलब ही होता है कि जो कारण, जिस वजह से वो इंड्यूस हो रहा है, जब तक वो मोटिवेशन मौजूद होगा तभी तक इंड्यूस होगा. जैसे हमने पढ़ा था कि मैग्नेट को अगर मूव करते रहते हैं तब तक तो करंट दिखती है, फ्लो करती है, इंड्यूस करंट. जैसे ही आप मूवमेंट रोक दोगे, मोशन रोक दोगे, इंड्यूस करंट बंद हो जाएगी, उसका इंड्यूस होना रुक जाएगा. इन द सेम वे, सपोज आपने जो प्राइमरी करंट है उसको, उसकी वैल्यू को बढ़ा रहे हो, और बढ़ाने की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हुआ है, और बढ़ाने की वजह से ही इंड्यूस करंट क्रिएट हुई है. तो चूंकि इंड्यूस करंट प्राइमरी करंट को बढ़ाने की वजह से क्रिएट हुई है, इस वजह से जो इंड्यूस करंट है वो प्राइमरी करंट की अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होगी. पर अगर आप प्राइमरी करंट को डिक्रीज किया है, डिके किया है, प्राइमरी करंट की वैल्यू को कम किया है, तो इंड्यूस करंट इसी की डायरेक्शन में फ्लो होगी. कहने का मतलब यह है, अगर चेंज प्राइमरी करंट में इंक्रीज है, चेंज आपने चेंज करने के लिए प्राइमरी करंट को बढ़ाया है, तो इंड्यूस करंट प्राइमरी करंट का अपोज करेगी. और अगर सेकेंडरी करंट, मतलब अगर प्राइमरी करंट को डिक्रीज किया है, तो इंड्यूस करंट इसको सपोर्ट करेगी. लॉ समझ में आ रहा है? प्लीज गिव मी सीसी इन दी चैट बॉक्स. ओके मयंक, नो. ओके ठीक है, फिर से समझते हैं. नहीं नहीं फिर से समझ लीजिए, डोंट वरी. इतना आसान नहीं है. आई नो, यू नो, लेंज लॉ की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड तो है आपको समझ, लेकिन समझना आसान है, आप इसे समझ सकते हो. समझिए फिर से, देखिए. हालांकि फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल कराने को थे, लेकिन ध्यान आ गया ये सारे टॉपिक्स बचे हुए हैं, तो हम राइट हैंड रूल जो है वो कल कवरअप करेंगे. खैर अभी आप इसको समझिए, लेंज लॉ को. देखिए,
मान लीजिए आपके पास, मैं दो केस ले लेता हूँ, मैं दो अलग अलग केस लेता हूँ। सपोज ये हमारी कॉइल है, ठीक है, और इसमें करंट की डायरेक्शन ये आई। यही कॉइल यहां भी रखी हुई है और यहां भी करंट की डायरेक्शन ये है। कैपिटल करंट देखो ना, जो कैपिटल आई है उसे मैं प्राइमरी करंट कह रहा हूं, और जो स्मॉल आई होगा वो हमारी इंड्यूस करंट होगी। चलिए अब समझिए, मान लीजिए इस कॉइल में, ये जो फर्स्ट केस है, केस वन, केस टू, मान लीजिए आपने इस कॉइल में करंट की वैल्यू को इंक्रीज किया है, तो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन ये है। और मान लीजिए सेकेंड केस में आपने चेंज करने के लिए, करंट की वैल्यू को चेंज करने के लिए इसको डिक्रीज किया है, प्राइमरी करंट को डिक्रीज किया है, तो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन ये है। तो इसको कह क्या रहे हैं आप, देखिए जब वैल्यू इंक्रीज होगी तो इंड्यूस करंट प्राइमरी करंट का अपोज कर रही है, यहां पे अपोज है, अपोजिशन, यहां पर ये इसको अपोज कर रही है। और जब वैल्यू डिक्रीज हो रही है, वैल्यू डिक्रीज हो रही है, तो इंड्यूस करंट प्राइमरी करंट को सपोर्ट कर रही है, क्योंकि उसी डायरेक्शन में जा रही है। आप देखें यही है लेंज लॉ, इसी को लेंज लॉ कहते हैं, कि जो इंड्यूस करंट है उसकी डायरेक्शन कुछ ऐसी होगी कि वो हमेशा उस चीज का अपोज करेगी जिस वजह से ओरिजिनेट हो रही है। चूंकि यहां वो इंक्रीमेंट की वजह से इंड्यूस हो रही थी, इसीलिए विरोध कर दिया, अपोज कर दिया। चूंकि वो यहां डिक्रीमेंट की वजह से इंड्यूस हो रही थी, इसीलिए यहां सपोर्ट कर दिया। ये है लेंज लॉ का इलस्ट्रेशन। बात क्लियर समझ में आ रही है? अब क्लियर हुआ मयंक? बताएं बेटा। चलिए हाँ ठीक है, तो समझो हम लोगों ने लेंज लॉ, फैराडे लॉ, ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ी हैं। हालांकि लेंज लॉ और फैराडे लॉ सिर्फ थ्योरेटिकल फॉर्म में बहुत माइन्यूट सा आपके सिलेबस में है, इसकी डिटेल स्टडी आप लोग ट्वेल्थ में यूनिट फोर में करेंगे मैग्नेटिज्म में, और वहाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, उस पर बेस्ड आप सेल्फ इंडक्शन कोफिशियंट निकालते हैं, म्यूचुअल इंडक्शन कोफिशियंट निकालते हैं, और म्यूचुअल इंडक्शन कोफिशियंट के बेस पर ही, या हम कहें म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पर ही, एक बहुत ही अच्छी डिवाइस आप पढ़ते हैं ट्वेल्थ में जिसका नाम है ट्रांसफॉर्मर। तो ट्रांसफॉर्मर आप अक्सर घर में आसपास लगे हुए देखते ही हो, तो ये सब आपको ट्वेल्थ में पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, तो आज के सेशन में हम लोग इतना ही रखते हैं। इन द नेक्स्ट सेशन वी विल डिस्कस द फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल एंड इलेक्ट्रिक जनरेटर। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो पिछली तीन दिन की वीडियो लेक्चर्स हैं उनको प्लीज़ एक बार गो थ्रू हो लीजिए, उनको एक बार देख लीजिए। ये सेशन तो आप लोगों के लिए लाइव क्लास में ही अटेंड किया है आप लोगों ने, एंड डेफिनेटली इट विल ऑल्सो अपलोड ऑन द चैनल, डोंट वरी। यस दुष्यंत, आपने हैंड रेस किया है बेटा। दुष्यंत, इज देयर इज एनी क्वेश्चन? दुष्यंत ओके ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर टुडे, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू बेटा।